देख लो अंकल, एक दो, एक वो बकरी है, थोड़ी बुढ़ाई भी है, वो पहले बता देता हूँ। उसकी बकरी यही है, बड़ी बकरी है इसके साथ में। ये है, ये है इसके ये बच्चा है ना, इसकी माँ ये है, देखो ये। और ये बच्चा है, ये ब्रीडर है, आपको समझ में आता है तो। और ये बकरी है जो ब्याने वाली है, करीबन 20 दिन में बह जाएगी ये। एक ये बकरी है, और एक ये है, और एक ये वाइट वाली है, और एक ये है। इसके साथ ही बच्चा है भूरा वाला, इसके साथ बच्चा नहीं है। नहीं, इसके साथ बच्चा है, वो काले धब्बे में ना, वो वाला बच्चा इसका है। ये 7 बकरियां हैं, एक ब्रीडर है। 4 बच्चे साथ में।